क्या आपने कभी ऐसे किले के बारे में सुना है जहां रात होते ही कदम रखने के लिए इंसान डरते हो? क्या सच में ऐसा स्थान हो सकता है जहां रात होते ही ढोल नगाड़े की आवाज सुनाई दे और दिखाई कोई ना दे? और क्या यह सच है कि वहां एक गुप्त मंदिर है जो दिन में समान लगता है लेकिन रात में रहस्यमय रोशनी चमक उठता है? दोस्तों, आज हम आपको ले चलेंगे उत्तराखंड के उस किले की रहस्यमय दुनिया में जिसे कहते हैं कालीकोट के किला। कालीकोट किले की कहानी और इतिहास ये रहा है कि उत्तराखंड के पहाड़ियों पर स्थित यह किला 100 साल पुराना बताया जाता है। कहते हैं इसे राजा कालीनाथ ने बनवाया था। वह केवल एक योद्धा ही नहीं बल्कि एक प्रबल तांत्रिक भी था। राजा ने अपने राज्य और किले की रक्षा के लिए भैरव साधना की थी। साधना इतनी शक्तिशाली थी कि कहा जाता है उसके मृत्यु के बाद भी उसकी आत्मा इस किले से बंध गई। और गुप्त देवी मंदिर का भी रहस्य ऐसा रहा है कि किले के भीतर एक गुप्त मंदिर है। दिन में यह मंदिर सामान्य दिखता है लेकिन रात को इसमें से अचानक तेज रोशनी निकलने लगती है। कई लोगों ने यह दावा किया है कि उन्होंने मंदिर के अंदर मंत्रोच्चार की आवाज सुनी। कुछ लोगों को मंदिर के पास अदृश्य परछाइयां भी दिखी। डरावने अनुभव भी रहा है। लोगों बोलते हैं कि बहुत डरावना अनुभव रहा है। रिसर्च और एडवेंचर प्रेमियों ने इस किले में रात बिताने की बहुत कोशिश की लेकिन हर बार उन्हें अजीब घटनाओं का सामना करना पड़ा। किसी को अचानक अपने गर्दन पर किसी का हाथ रखने का महसूस हुआ, किसी को औरत की रोने की आवाज सुनाई दी और कुछ को तो मानसिक संतुलन खो बैठे। आज तक कोई भी इस किले में पूरी रात रुक नहीं पाया। स्थानीय लोगों का मानना है कि यह किला केवल इंसानों के लिए नहीं बना। इस किले में देवी शक्ति का वास है और राजा कालीनाथ की आत्मा आज भी पहरा दे रही है। इसी वजह से गांव वाले सूरज ढलते ही इस किले से दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये है कालीकोट का रहस्य। और आपको क्या लगता है, यह सिर्फ केवल कहानियां हैं या सच में यह किला अदृश्य शक्तियों का घर है? कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा।